पहले लिखोगे आप यहाँ पे शुरू शुरू डिस्क पार्ट, डिस्क पार्ट लिख दिया, एंटर मारोगे, एक नई विंडो अपेयर हो जाएगी, लिस्ट डिस्क। हमारे कंप्यूटर में जितनी भी डिस्क होंगी वो यहाँ शो होना शुरू हो जाएंगे। हमने जब सिलेक्ट करनी होगी डिस्क, वो करेंगे हम सिलेक्ट डिस्क 2, ये डिस्क 2 है ना, इसलिए 2 पे फिर वो आपका सिलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद जब हम कमांड देंगे क्लीन का, तो वो यहाँ क्लीन हो जाएगी सारी। बस